जंगल में बारिशों का मौसम शुरू हो चुका था और टोनी चिड़िया ने अपने घर का अनाज मुकम्मल इकट्ठा कर लिया था। माँ, बरसात का मौसम तो शुरू हो चुका है। आपने बहुत अच्छा किया जो इतना अनाज इकट्ठा कर लिया। अब हमें बरसात के मौसम में बाहर नहीं जाना पड़ेगा। हाँ बेटा, मुझे पता था बरसात का मौसम शुरू होने वाला है, इसीलिए मैंने पहले से ही सारा अनाज इकट्ठा कर लिया है ताकि अब हमें बरसात में कोई मुश्किल पेश ना आए। हाँ माँ, पिछली दफा भी बरसात में आपको बाहर जाने की वजह से बहुत ज्यादा जुकाम लग गया था और ये बरसात का मौसम इस दफा हमारा सुकून से गुजर जाएगा। हाँ बेटा, तुम ठीक कह रही हो, इस दफा हमें कोई परेशानी नहीं होगी। और रात बहुत ज्यादा हो गई थी और बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही थी। अरे कालू, अब हम क्या करेंगे? हमारे पास ना ही रहने के लिए कोई घर है और ना ही खाने के लिए कोई चीज है और ये बरसात का मौसम भी शुरू हो चुका है। अब हम क्या करेंगे? परेशानी तो मुझे भी हो रही है गोरी, अब मैं क्या कर सकता हूँ? करना क्या है, इधर से चलते हैं हम और कोई और ठिकाना देखते हैं। अगर इधर ही रहे तो बारिश में ही मर जाएंगे। अरे गोरी, इतनी तेज बारिश में हम किधर जाएंगे? इतनी तेज बारिश में तो उड़ भी नहीं सकते हम। कालू, इधर भी तो नहीं रह सकते इतनी तेज बारिश में, मुझे तो बहुत ज्यादा ठंड लग रही है। इधर से चलो, मुझे ले चलो, कहीं भी ले चलो बस। हाँ गोरी, कह तो तुम ठीक रही हो। चलो इधर से टूनी चिड़िया के घर चलते हैं। टूनी चिड़िया ने काफी मजबूत घर बनाया हुआ है और वो काफी दिन से अनाज भी इकट्ठा कर रही थी। उसके पास काफी अनाज इकट्ठा होगा। उसके पास हम चलते हैं, 1-2 दिन के लिए उधर रह लेंगे। फिर कालू और गोरी दोनों बारिश में टूनी चिड़िया के घर आ जाते हैं। अरे टूनी बहन, क्या हम कुछ दिन के लिए आपके घर रह सकते हैं? बारिशों की वजह से हमारा घर टूट चुका है, हम बहुत ज़्यादा परेशान हैं। अरे गोरी बहन, इसमें परेशानी वाली क्या बात है? आप जितने दिन चाहो इधर हमारे घर रह सकती हो। अरे शुक्रिया मीठी बहन, हम आपका एहसान कभी नहीं भूलेंगे। फिर गोरी और कालू खुशी खुशी कुछ दिन उनके घर रह लेते हैं।